नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल स्टडी स्किल सक्सेस पर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे टाइपिंग टेस्ट को लेकर। विभिन्न पीछे की जो परीक्षाएं जिनमें टाइपिंग टेस्ट अनिवार्य है और जिनकी लिखित परीक्षा हो चुकी है और उनके रिजल्ट्स भी जारी हो चुके हैं, लेकिन उनके जो टंकन परीक्षा यानी कि टाइपिंग टेस्ट की जो तिथि है वो अभी तक घोषित नहीं हुई है। उन सब के बारे में, जैसे कि कुछ भर्तियां जैसे जिनके मैं आपको नाम बताता हूं कि कनिष्ठ सहायक ग्रेड सेकंड 2018 भर्ती, स्टेनो और टैक्स असिस्टेंट की भर्ती, एसएससी डाटा एंट्री ऑपरेटर की भर्ती, कोर्ट क्लर्क की भर्ती, पोस्टल असिस्टेंट एंड सूचना सहायक और भी अन्य ऐसी कई भर्तियां हैं जिनकी टाइपिंग टेस्ट की डेट अभी तक जारी नहीं हो पाई है। तो आपको जानकर खुशी होगी कि इन सब की भर्तियों की जो टाइपिंग टेस्ट की डेट है वो घोषित हो चुकी है। तो क्या होगी उनकी डेट वो देखेंगे आगे इस वीडियो में। तो हमारे साथ बने रहे वीडियो के अंत तक, वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको इनके बारे में जो कुछ भी आपके कन्फ्यूजन्स वगैरह है वो दूर हो सके। तो चलिए चलते हैं सीधे वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले मैं आपको इस वीडियो में सत्यता का प्रूफ दिखाता हूँ कि क्योंकि आज के टाइम में फेक न्यूज़ का सिलसिला इतना बढ़ गया है कि सत्यता का प्रूफ दिखाना इम्पोर्टेंट हो गया है। तो ये जो न्यूज़पेपर की कटिंग है वो दैनिक भास्कर की कटिंग है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 20 मार्च 2019 सिक्कर पेज नंबर 8 की। आप न्यूज़पेपर उठा के वहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, इसमें क्या बोला गया है, सबसे पहले तो ऊपर ही बात कर लेते हैं मेन हेडिंग की। एक मिनट फ्रेंड्स। भर्ती कनिष्ठ सहायक सेकंड ग्रेड भर्ती 2018 के 12,466 पदों के लिए टंकन परीक्षा जून जुलाई में संभव। तो लगभग पहले तो इनके बारे में कुछ भी नहीं दिया हुआ, अब संभव या फिर असंभव ऐसा कुछ दिया तो है, यानी कि हम उम्मीद तो लगा सकते हैं कि जून जुलाई में संभव हो सकता है। तो अपनी तैयारी लगातार जारी रखें। जून जुलाई में आपकी ऑफिशियल तौर पर जो कनिष्ठ सहायक सेकंड ग्रेड भर्ती है उसकी जो टंकन परीक्षा यानी कि टाइपिंग टेस्ट है वो होगा ही होगा, क्योंकि आपके पास और ऑप्शन भी नहीं है। आपको जून जुलाई की डेट मानकर ही चलनी होगी, आपको बोर्ड के हिसाब से चलना होगा, क्योंकि अगर आपके पास और ऑप्शन है तो आप कर सकते हैं, लेकिन हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। बोर्ड ने जैसा बोल दिया तो उस हिसाब से हमें तो चलना होगा। थोड़ा इसमें डिटेल में जानकारी देख लेते हैं इसके बारे में क्या बोला गया है। मैं थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ आपको। क्या बोला गया है कि केंद्र व राज्य सरकार द्वारा आयोजित होने वाली लिपिक वर्गीय विभिन्न परीक्षाओं में टंकन परीक्षा अनिवार्य है। ऐसी ही 9 परीक्षाओं के माध्यम से करीब 20,000 पदों के लिए टंकन परीक्षा कराई जाएगी, यानी कि टोटल 9 आपकी वैकेंसीज है जिनके लिए ये टाइपिंग टेस्ट होना है और उनमें जो पदों की संख्या है वो है 20,000। टंकन परीक्षा के माध्यम से अभ्यर्थी सरकारी नौकरी के साथ ही स्वरोजगार के लिए भी योग्य हो जाते हैं। राज्य सरकार में लिपिक बनने के लिए हिंदी व अंग्रेजी टाइपिंग के साथ दक्षता परीक्षा में भी उत्तीर्ण होना आवश्यक है। राजस्थान में कनिष्ठ सहायक ग्रेड सेकंड भर्ती 2018 के करीब 12,466 पदों के लिए लिखित परीक्षा हो चुकी है। अब इसकी टंकन परीक्षा जून जुलाई माह में होना संभावित है। जैसे एसएससी डाटा एंट्री ऑपरेटर, एलडीसी, कोर्ट क्लर्क, पोस्टल असिस्टेंट के करीब 5,000 पदों पर भी टंकन के साथ भर्ती परीक्षा होगी। इसके साथ ही स्टेनो के कुल 1,085 व टैक्स असिस्टेंट के 162 पदों पर होने वाली भर्ती के लिए भी टंकन परीक्षा आयोजित करवाई जाएगी। ठीक है फ्रेंड्स, अब आगे क्या बोला गया, अब भर्तियां बता देता हूं कि किन किन भर्तियों की जो टंकन परीक्षा टाइपिंग टेस्ट है वो जून जुलाई में संभव है। जैसे राजस्थान उच्च न्यायालय, जिला सेशन न्यायालय, पंचायती राज विभाग, शिक्षा विभाग, सूचना विभाग, विद्युत विभाग, कर्मचारी चयन आयोग यानी कि आपका एसएससी, रेलवे बोर्ड और टैक्स असिस्टेंट, इन सभी विभाग में लिपिक वर्गीय भर्ती परीक्षा में टंकन परीक्षा आवश्यक है। अभी हाल ही में राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने एलडीसी भर्ती परीक्षा का परिणाम जारी कर दिया है, जिसकी टाइपिंग परीक्षा जून माह में होने की संभावना है। कर्मचारी बोर्ड ने टाइपिंग भर्ती परीक्षा के निर्देश व प्रारूप जारी कर दिए हैं। अभ्यर्थी बोर्ड की वेबसाइट पर जाकर अध्ययन कर सकते हैं। अब देख लेते हैं कि भर्ती परीक्षा में ये रहेंगे नियम क्या रहेंगे कि बोर्ड द्वारा जारी दिशा निर्देश में द्वितीय चरण की टाइपिंग टेस्ट परीक्षा के लिए आयोग द्वारा कंप्यूटर उपलब्ध कराया जाएगा। अभ्यर्थी को टाइपिंग परीक्षा के लिए 200 रुपये शुल्क जमा करवाना होगा। विभाग प्राथमिकता क्रम को भरना होगा। जो इस टाइपिंग भर्ती के नियम क्या रहेंगे कि कंप्यूटर आपको
बोर्ड द्वारा प्रोवाइड कराए जाएंगे सेंटर्स पर। यहाँ पे आपकी टाइपिंग टेस्ट होगा। आपको मात्र 200 रुपये शुल्क देना होगा टाइपिंग टेस्ट का। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसका पैटर्न देख लेते हैं क्या रहता है कि हिंदी गति परीक्षण आपका 10 मिनट का समय मिलेगा और आपकी 25 अंक की ये हिंदी की टाइपिंग होगी, और जिसमें न्यूनतम आपको 9 अंक लेने अनिवार्य होंगे। उसके बाद अंग्रेजी के भी आपको 10 मिनट मिलेंगे, जिसमें आपको 25 अंक का होगा और आपको 9 अंक लेने अनिवार्य होंगे। हिंदी दक्षता परीक्षण में 10 मिनट का समय मिलेगा, 25 अंकों की होगी और 9 न्यूनतम अंक होंगे। उसके बाद अंग्रेजी दक्षता परीक्षा, जिसमें आपको 10 मिनट मिलेंगे, 25 अंक की होगी और 9 अंक लेने अनिवार्य होंगे। अब देखिए, दक्षता परीक्षण में न्यूनतम और अधिकतम, औसत आदि फार्मूले पर ध्यान रखें। टाइपिंग करते वक्त बैक स्पेस को कम से कम प्रयोग करते हुए शुद्धता पर ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दें। ये थोड़ी टाइपिंग के बारे में डिटेल्स है वो बताई गई है। शुद्धता ज़्यादा करने के लिए टाइपिंग करते समय कंप्यूटर की विंडो पर टाइपिंग कागज या अखबार लगाकर टाइपिंग करना प्रारंभिक कदम है। परीक्षा देते समय होने वाली घबराहट से बचने के लिए टाइपिंग टेस्ट सीरीज अनिवार्य रूप से देनी चाहिए। देखिए, महत्वपूर्ण नियम क्या बोला गया है इसमें। एक महत्वपूर्ण नियम है कि प्रायोगिक परीक्षा 4 चरणों में होगी। अंग्रेजी में 500 अंकों का होगा पैराग्राफ। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए होगी किस प्रकार से। तो जो टाइपिंग टेस्ट है गति परीक्षा, उसमें अंग्रेजी में पैराग्राफ 500 शब्दों का होगा। इसमें प्रत्येक 100 सही शब्द पर 5 अंक निर्धारित होंगे, तथा हिंदी में 400 शब्दों का पैराग्राफ होगा तथा हिंदी में 80 शब्द पर 5 अंक निर्धारित होंगे। दक्षता परीक्षा में न्यूनतम उत्तीर्णांक लाने अनिवार्य है, मतलब कि 9 अंक जो न्यूनतम है वो लाने आपको अनिवार्य होंगे। उसके बाद आपका आता है दक्षता परीक्षण। इसमें दक्षता परीक्षा में टेबल, डाटा एंट्री तथा एक्सेल में फॉर्मूले जैसे योग, औसत, प्रत्यक्ष, काउंट इत्यादि के लगाने होंगे तथा इसके साथ सामान्य कार्य प्रयोग आधारित प्रश्नों को हल करना होगा। दक्षता परीक्षा में गति परीक्षा के लिए फ्रेंड्स मैं सिंपल बताता हूँ आपको। टाइपिंग टेस्ट में समझ आ गया कि आपको एक पैराग्राफ दे दिया जाएगा हिंदी या फिर हिंदी में 400 शब्दों का और इंग्लिश में 500 शब्दों का, उसका आपको टाइपिंग करनी होगी। प्रत्येक 100 जो शब्द आप लिखेंगे, 100 शब्द सही होने पर आपको 5 अंक दिए जाएंगे, और हिंदी में आपको 80 अंक सही होने पर 5 अंक जो है वो दिए जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद आपकी आती है दक्षता परीक्षा। तो टाइपिंग टेस्ट समझ आता है। दक्षता परीक्षा में बहुत से विद्यार्थियों का कन्फ्यूजन रहता है कि दक्षता परीक्षा क्या होती है। तो इसमें आपको जो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल होता है उसमें आपको टेबल तैयार करनी होगी, और एक जो पावर पॉइंट है, जो MS का पावर पॉइंट है, उसमें आपको एक स्लाइड तैयार करनी होगी। ये आपका होगा दक्षता परीक्षण का कार्य। ठीक है फ्रेंड्स, अब ये थोड़े आपके है स्पीड कैसे बढ़ाएं, और जो विभिन्न विशेषज्ञ हैं उन्होंने सलाह भी दी हुई है, तो इनको आप पढ़ सकते हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि इनको आप पढ़ के थोड़ा नॉलेज जो है वो गेन कर सकें। स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से, आप आराम से बैठ के इनको पढ़ लीजिए। अगर मैं इनको समझाने बैठ जाऊं तो थोड़ा वीडियो लॉन्ग हो जाएगा, और लॉन्ग वीडियो देखना आप सभी को पता है कि कोई भी पसंद नहीं करता है। तो फ्रेंड्स मैंने सब कुछ बता दिया है कि जो आपकी ये विभिन्न 9 भर्तियाँ हैं जिसमें आपके टोटल 20,000 पद हैं, उनकी जो टंकन परीक्षा यानी कि टाइपिंग टेस्ट और दक्षता परीक्षा जो है वो जून जुलाई में संभव है। अपने को जून जुलाई ही लेके चलना है, क्योंकि अपने पास कोई ऑप्शन नहीं है। बोर्ड ने बोल दिया जून जुलाई, तो जून जुलाई में ही संभव होगी। और अगर आपका रिजल्ट जारी हुआ है तो टाइपिंग टेस्ट भी आवश्यक तौर पर करवाई जाएगी। आप अपनी जो तैयारी है वो जारी रखें। मैंने बता दिया टाइपिंग में क्या होगा और दक्षता परीक्षा में क्या होगा। अब अगर इन सब से रिलेटेड आपका कोई भी डाउट रहता है तो आप नीचे कमेंट कीजिए। इन सब भर्तियों से रिलेटेड, आपको टाइपिंग टेस्ट से रिलेटेड या कोई भी इस न्यूज़ से, इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई भी डाउट रहता है तो आप नीचे कमेंट कीजिए, आपको उसका जवाब जरूर मिल जाएगा। तो कैसी लगी वीडियो? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर करें, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आपको आने वाले न्यू अपडेट्स के जो नोटिफिकेशन है वो टाइम टू टाइम मिल सके। थैंक यू फ्रेंड्स, थैंक यू सो मच एंड हैव अ नाइस डे।